أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکار السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ریڈیو کے اندر تقریر کرتے ہوئے امریکہ میں مجھے 9 سال سے کے قریب ہونے کو ہیں مختلف ٹاپک جو ہیں وہ چنتا ہوں اور اس کے بعد لوگوں تک پہنچاتا ہوں یہ لیکچر کبھی ایک ٹاپک کبھی طویل ہو جاتا ہے کبھی اسے شارٹ کر دیتا ہوں آج کل جو سلسلہ شروع ہے یہ اولیاء کرام کا تذکرہ جو دنیا کے اندر تشریف لائے اور اپنا اثر جو ہے وہ چھوڑ گئے تو ریڈیو کا لیکچر جو ہے وہ ملا کر میں نے چاہا کہ اپنے آڈینس جو ناظرین جو یوٹیوب پہ سنتے ہیں ان کے لیے بھی یہ لیکچر جو ہے وہ پہنچ جائے آج ہماری گفتگو سب سے پہلے حضرت مالک ابن دینار رحمہ اللہ تعالی میں ایک بات عرض کرتا جاؤں کہ کچھ ورڈ ایسے ہیں کہ جو خاص کر دیے گئے کچھ طبقات کے ساتھ اس سے ذرا یہ ہوتا ہے کہ وہ طبقہ کہ جو طبقہ نالج نہیں رکھتا اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ کس جنریشن سے یہ صاحب اللہ کا نیک آدمی تعلق رکھتا ہے اگر ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں تو فوراً معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ صحابی ہیں اگر رحمت اللہ لکھتے ہیں تو فوراً معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ صحابی نہیں ہے اس کے بعد کسی بھی جنریشن سے اس کا تعلق ہے اور یہ کامل ہے علیہ السلام سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نبی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بولتے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا اس میں گرامی لیا گیا ہے یہ چیزیں ایک دوسرے کے لیے استعمال ہوتی رہتی ہیں یہ نہیں ہے کہ جو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے وہ رحمت اللہ علیہ نہیں ہے چاہے جو رحمت اللہ علیہ ہے وہ رضی اللہ نہیں ہے لیکن میں عرض یہ کرنا چاہوں گا کہ اس سے ان لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے جو بیچارے ان پڑھ ہیں انہیں معلوم فوراً رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہیں پتہ چل جائے گا یہ صاحب جو ہے یہ صحابی اور کچھ ایسا ہوتا ہے کہ مبلغین حضرات جو ہیں جن کی سٹڈی بہت زیادہ عمیق نہیں ہوتی لیکن وہ مبلغ ہوتے ہیں ان کے پاس نالج ہوتا ہے تو ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھ دیں گے تو وہ بیچارہ تقریر کرتے ہوئے یہ سمجھے گا کہ یہ صحابی تو اس لیے یہ نہیں کہ یہ جنہوں نے دلائل دی انہوں نے غلط دی ہیں لیکن یہ ہے کہ اس طبقے کو معلوم تو مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ یہ ابن مکمانہ بیٹا ہوتا ہے اور دینار کیا ہے بعض نے کہا کہ دینار ان کے والد گرامی کا نام ہے اور بعض نے کہا ہے کہ یہ دینار جو ہے ان کو اس لیے کہا گیا ایک مرتبہ کشتی میں جا رہے تھے وہ بھنور میں پھنس گئی اور کشتی کے ملاح نے جو ہے ان سے پیسے مانگے ان کے پاس پیسے نہیں تھے اس نے بڑا مارا تو جب وہ مار رہا تھا تو پانی سے مچھلی جو ہیں وہ ایک ایک دینار منہ میں لے کے اوپر آ گئی تو آپ نے وہ دینار پکڑ کے اسے ایک دے دیا اس آدمی نے پھر توبہ کی بعد میں لیکن آپ کشتی سے اتر کے پانی کے اوپر چلتے ہوئے نکل گئے لیکن اگر یہ ان کی صفت ہے تو پھر مالک ابن دینار نہیں کہنا چاہیے پھر مالک دینار کہنا چاہیے تو اگر مالک ابن دینار کہا جا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دینار کا تعلق ان کے ساتھ نہیں ان کے والد گرامی کے ساتھ ہے تو ہمارے اسلام کے اندر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ خاندان کیا ہے اس میں زیادہ تر انسان کے کردار پر پہلے توجہ دی جاتی ہے کہ انسان کا کردار کیا ہے تو اگر دیکھا جائے خاندانی اعتبار سے تو ان کے والد گرامی جو ہیں وہ غلام تھے کابل افغانستان اس جگہ سے ان کا تعلق ہے حضرت مالک رحمت اللہ علیہ ان کی جو ولادت ہے وہ اسی حالت میں ہوئی جب ان کے والد گرامی غلامی کی حیثیت غلامی کی زندگی گزار رہے اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو آزادی سے نوازا اور مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ جیسا بیٹا جو ہے وہ عطا کیا یہ دینار جو ہے دینار ایک کرنسی کا نام بھی ہے آج بھی یہ کرنسی جو ہے الجیریا بحرین عراق جارڈن کویت لیبیا میکدونیا سربیا اور ٹیونس ان ممالک کے اندر آج بھی دینار نام کی کرنسی جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے لیکن ہمارے اسلامی ہسٹری کے اندر دینار جو ہے وہ سکے کو کہا جاتا تھا کہ جو سونے سے بنایا جاتا تھا اب مالک ابن دینار جیسے میں نے بتایا کہ کابل اور افغانستان سے ان کا تعلق تھا تب یہ سارا علاقہ ایک ہی ہوتا تھا رشیا کی سٹیٹس یہ راک یہ ملتا جلتا علاقہ تھا سب ایک دوسرے کی سٹیٹ تھی مالک ابن دینار 19 سال کی آپ کی عمر
सबसे पहले आपने पुलिस में नौकरी की। उस दौर के अंदर जैसा होता था मुसलमानों की हालात भी हुई है, शराब पीना, हर काम करना, और जिस शोबे से ये ताल्लुक रखते हैं उस शोबे के अंदर कोई ममानियत भी नहीं, डर भी नहीं, खुद पुलिस वाले। तो दुनियादारी के जितने काम है मालिक बिन दिनार करते। 19 साल इनकी उम्र हो गई। एक दिन ये रस्ते में जा रहे हैं कि आपको एक छोटी सी बच्ची नजर आई, 5 साल उसकी उम्र, बड़े बड़ा खूबसूरत चेहरा उसका। बच्ची को देखिए एक अजीब कैफियत आ रही हो गई आपके अंदर। घर आए, सोचते रहे, बैठे रहे, मन चाहा कि मेरी भी बेटी होनी चाहिए, मेरी भी औलाद हो। तो आपने शादी कर ली। शादी जब आपने की तो अल्लाह ताला ने आपको चांद सी बेटी ही अता फरमाई। उस बेटी से इतना प्यार करने लगे, इतना प्यार करने लगे, चूमते खेलते उसके साथ, लेकिन शराब पीना नहीं छोड़ा। बेटी जो है वो चलने के काबिल हो गई और बोलने के काबिल, बातें करती। अब्बा जो है वो आते शाम को बैठते, शराब जब पीने लगते, वो बेटी आती, आते ही हाथ मारती, जाम तोड़ देती। ये अमल उसने कई बार किया। आप सोचते उसको कुछ कह नहीं सकते, इतना प्यार करते, कहते अगर तेरे अलावा कोई और होता तो मैं उसे मारता, लेकिन तू मुझे बड़ी प्यारी हो। जब यह अमल बार बार हुआ तो आपने कहा जाओ, लगता है मेरी बेटी को यह अच्छा नहीं लगता, शराब छोड़ दी। शराब जब छोड़ी, बेटी 5 साल की हुई तो मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह की बेटी दुनिया से चली गई। आपने दोबारा शराब पीना शुरू कर दिया। अब बेटी के गम में, और एक ही बेटी, एक जगह मैं और पढ़ता हूं कि इनकी औलाद और भी है, लेकिन जब मैंने तहकीक की है तो मुझे नहीं मिला कि इनकी औलाद और है, या अगर औलाद थी भी तो ये सबको तैयार देके छोड़ छाड़ के चले गए थे। इस बच्ची के फौत होने के बाद शराब के नशे में धुत रहते। अब क्या हुआ, एक दिन सोए, हशर बरपा है, कोई टू है कोई फ्रॉम है, लेकिन हर एक भाग रहा है। तो हजरत मालिक बिन दिनार भी वहां खड़े हैं, एकदम से देखते एक बहुत बड़ा अजदहा इनके पीछे भागा। तो मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला बड़ी तेजी से आगे भागे, वो अजदहा वो सांप पीछे पीछे, आप आगे आगे। रस्ते में आपको एक बाबा मिला, बड़ा नूरानी चेहरा, दाढ़ी सफेद, पगड़ी सर पे। कहने लगे आप मेरी हेल्प कीजिए। कहने लगे मैं तेरी मदद नहीं कर सकता क्योंकि मैं बहुत कमजोर हूं, पर ये सांप जो है वो ताकतवर है। सांप पीछे पीछे, अब बड़ी तेजी के साथ पहाड़ी के ऊपर चढ़ गए, लेकिन सांप आपके पीछे पीछे चढ़ा। अब जब पहाड़ी के ऊपर चढ़े, आपको सब्जा ही सब्जा नजर आए, दरख्त नजर आए, ग्रीनरी नजर आए, और कुछ बच्चे वहां खेलते हुए नजर आए, और बच्चे बुलंद आवाज से पुकार के कहने लगे फातिमा, ये मालिक बिन दिनार की बेटी का नाम है जो फौत होगी, फातिमा अपने बाप को बचाओ, तुम्हारे बाप आए, तुम्हारे वालिद ग्रामी आए। फातिमा एकदम से दौड़ती हुई आई, आते ही बाप के गले लगी, बाप के गले लगी, दाएं हाथ के साथ बाप को यूं सीने से लगा रही है और बाएं हाथ के साथ यूं पुश किया उसको सांप को, और सांप पीछे की तरफ चला गया। एकदम से बैठे, बेटी से पूछते हैं बेटी ये क्या माजरा है? तो आपकी बेटी फातिमा कहती है अब्बा, ये जो सांप है ना, ये तेरे बुरे अमाल है, क्योंकि तेरे बुरे अमाल ज्यादा है इसलिए सांप ताकतवर है, वो जो बाबा मिले थे वो तेरी नेकी है, क्योंकि नेकी कम है इसलिए वो बाबा कमजोर है, अगर नेकियां ज्यादा होती तो बाबा ताकतवर होते। तो बाबा अब ये चाहे अब ये चीजें छोड़ दो, कब छोड़ोगे, कब वो वक्त आएगा कि जब दिल दहल जाएंगे अल्लाह ताला के खौफ से, कब आएगा वो वक्त बाबा? इतना ही कहा आपकी आंखों में एक अजीब सी कैफियत आ रही थी, फौरन उठे, और एक जगह लिखा है कि ये मगरिब के वक्त आपकी आंखों में, और एक जगह लिखा है कि फजर के वक्त, दौड़ते हुए गए, नमाज वुजू किया, नमाज पढ़ी। इमाम साहब के पीछे जब नमाज पढ़ने लगे मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला, तो इमाम साहब भी वही आयत तिलावत कर रहे थे जो जुमले उनकी बेटी ने ख्वाब में कहे अपने अब्बास। आपकी अजीब सी कैफियत हो गई। उसके बाद आपने पुलिस की नौकरी छोड़ दी। कहा मैं पुलिस की नौकरी में नहीं हूं। अब मन चाहा कि मैं कोई ऐसी नौकरी करूं कि जिसकी वाबस्तगी दीन के साथ हो। तो पुलिस की नौकरी छोड़कर उस जहां आप रहते थे हजरत अमीर मुआविया की बनाई हुई मस्जिद, मस्जिद मुआविया बहुत बड़ी मस्जिद थी, आपका मन चाहा कि मैं यहां मुतवल्ली बन जाऊं। लेकिन मस्जिद का मुतवल्ली तो उसे ही बनाएंगे ना, कि जो आदमी जो नमाज पढ़ता हो मस्जिद में ज्यादा रहता हो उसी रखेंगे ना सफाई पे। तो आप नमाज पढ़ने लगे,
इतकाम बैठे रहते, नमाज पढ़ते रहते, नवाफिल पढ़ते रहते। जब नमाज का टाइम होता कुरान नवाफिल ये मस्जिद में जारी रहता कि मुतवली मुझे बना लिया जाए, मैं मस्जिद में रहूंगा। लेकिन एक साल गुजर गया, किसी ने मुतवली नहीं बनाया मालिक इब्ने दिनार को। साल गुजरने के बाद एक दिन उठे, उठ के गए, अब रब्बाब बड़ा अच्छा बजाते थे, गए उठाया उसे बजाने लगे, एकदम से आवाज आई, ये तेरा काम नहीं है, कब पलटेगा तू? अल्लाह अकबर जल्ला शानो, रबाब छोड़ दी उसे, चलो सांस को छोड़ दिया। फिर भागे मस्जिद में आके लगे, अल्लाह मुझे मस्जिद की मुतवली बनने के लिए इबादत नहीं करनी, अब मैं तेरी रजा की खातर जो है वो इबादत करूंगा। वो नमाज जब आपने पढ़ी, वो नमाज पढ़ने के बाद आप बाहर आए तो रस्ते में आपको मस्जिद की इंतजामिया मिल गई, लोग मिल गए, कहने लगे मस्जिद की रखवाली करने वाला कोई नहीं है, मस्जिद खाली पड़ी रहती है, हम आपको मुतवली बनाते हैं। हम उसको रा पड़े, कहने लगे एक साल में नमाज पढ़ता रहा कि मुझे यहां नौकरी मिल जाए, आज मैंने एक नमाज अल्लाह की रजा की खातर पढ़ी तो नौकरी एकदम से मुझे मेरे पास आ गई। क्या लगे नहीं, मैं अब अल्लाह की रजा के लिए काम करूं। आपने वो जगह भी छोड़ी। आप हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह के हमासर हैं, इसलिए मुझे यकीन है कि मालिक इब्ने दिनार रहमतुल्लाह ताला ने जरूर किसी ना किसी सहाबी की जियारत की होगी, अगर ये हजरत हसन बसरी के हमासर हैं। वैसे कहा जाता है कि आप 400-748 में जो है वो वफात पाई, आपने 748 ईस्वी की बात कर रहा हूं, जिसका अभी 2012 जा रहा है, तो 748 में अगर आपने वफात पाई हो तो 90 साल की उम्र है हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह की। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप 658 ईस्वी में पैदा हुए, तो यकीनन आपने किसी ना किसी सहाबी की जियारत की हुई, तो आप ताबी भी हैं। और अगर आप कहें कि ताबी नहीं है तो तबा ताबी तो आपको मानना पड़ेगा, क्योंकि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह की इन्होंने जियारत की है, तो इन्होंने कई उन लोगों की जियारतें की हैं जिन्होंने सहाबा कराम की जियारतें की। अब तसव्वुफ की तरफ आपका जो है वो रुझान हो गया, आप चले गए बसरा के अंदर, आपने कयाम किया। और अब तसव्वुफ में जब आदमी आता है तो तसव्वुफ के अंदर सबसे पहला काम यह होता है कि नफ्स की मुखालफत करनी, यह बात याद रखिए। अब यह नहीं है कि आदमी तसव्वुफ में चला जाए और ख्वाहिशात की पैरवी भी करता रहे, अंदर से आवाज आए कि यह खाना है तो चलो चलिए खाने चलते, मुझे ये चीज चाहिए तो चलो चलते, आपका मन चाहा कि मैं गोश्त खाऊं, 20 साल तक इमाल की मैंने दिनार रहमतुल्लाह ने गोश्त नहीं खाया, 20 साल तक गोश्त नहीं खाया, बसरा में 40 साल रहे और आपने खजूर तक नहीं खाई, 40 साल आदमी खजूरों के शहर में रहता हो जहां खजूरें उगती हैं और आप खजूर ना खाए, क्यों? इसलिए कि मन की ख्वाहिश थी, आपको अच्छी लगती थी, और एक मरतबा तो नफ्स ने यह कह दिया कि खजूर बड़ा दिल कर रहा है, आपने कहा ठीक है मैं तुम्हें खजूर खिलाता हूं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि तुझे एक हफ्ता रोजा रखना पड़ेगा। देखा, हमारा जरा मन चाहता है लस्सी पीनी है, जरा मन चाहता है आज चाट खाना है, जरा मन चाहता है आज रोस्टेड मुर्गा खाना है, जरा मन चाहता है कि आज बिरयानी खानी है, हम फौरन चल पड़ते। मालिक इब्ने दिनार रहमतुल्लाह तआला, नफ्स ने सिर्फ इतना कहा है कि मुझे खजूरें खानी है, क्या खजूर हराम है? नहीं, वजह यह है कि जब एक मरतबा नफ्स की बात मान ली जाएगी तो नफ्स आपके ऊपर हावी हो जाएगा। तो तसव्वुफ के अंदर यह होता है कि नफ्स की बात नहीं मानी, नफ्स को मारना है, हराम तो अमल करना ही नहीं, मारना ही नहीं, हलाल में भी जहां तक कंट्रोल हो सकता है नफ्स की बात ना मानो, इसको अपने ऊपर हावी ना होने दो। आपने कहा ठीक है मैं तुझे खजूर खिलाता हूं लेकिन एक हफ्ता तू रोजा रखेगा, ठीक है? आवाज आई ठीक है, खजूरें ली, खजूर लेकर आप चल पड़े कि मस्जिद में बैठकर मैं खजूर को जो है वो खाता हूं। मस्जिद में गए तो मस्जिद में जब बैठे नवई तो सुन्नत इतकाफ, बैठकर अभी खजूरें खोली हैं, एक लड़का बच्चा जो है वो दाखिल हुआ, क्या लगा वो हमारी मस्जिद के अंदर यहूदी आ गया, हमारी मस्जिद के अंदर यहूदी आ गया, हमारी मस्जिद के अंदर यहूदी आ गए। बच्चे की आवाज से उसका बाप दौड़ा कि शायद ऐसा ही हो कि यहूदी आ गया हो मस्जिद को खराब करने के लिए। उस लड़के का वालिद जब मस्जिद के अंदर आया तो देखा कि ये तो मालिक इब्ने दिनार है, माजरत की कि मेरा बच्चा आपको पहचान नहीं पाया हुजूर। आपने फरमाया इसने मुझे यहूदी क्यों कहा है? कहा असल में वजह यह है, ये जो हमारा पूरा मोहल्ला है ना, ये पूरा मोहल्ला जो है इसमें हर फर्द दिन को रोजा रखता है,
यार उस दौर के लोग कैसे थे यार। आपने फरमाया कि वो ये हमारा पूरा मोहल्ला का जितने भी बालक लोग हैं वो सब रोजा रखते हैं, तो आपको इसने देखा कि आप दिन के टाइम खजूरें खाने लगे हैं, तो इसने समझा कि शायद आप मुसलमान नहीं है, ये बच्चा है, मासूम है। अल्लाह अकबर जल्ला शानो, उसी वक्त आपने खजूरों को लपेटा और आपने फरमाया नफ्स से कहने लगे सुन तू खजूर खाने लगा था तो तुझे यहूदी करार दे दिया गया, वो तू खा लेता तो तेरा हाल क्या होता। ये नफ्स को दबाने के लिए हमें बतलाया गया। इसका मतलब ये नहीं है कि खजूर खाना नाजायज है, खजूर नहीं खानी, ये खाइए, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि खजूरें खाएगा तो बंदा वली अल्लाह बन जाएगा, ये मतलब नहीं। ये उन्होंने ये बतलाया कि मैं नफ्स की आदमी जब मुखालफत करता है तो उसको तरक्की मिलती है, इस नफ्स की एक बात मानोगे फिर ये दूसरी बनवाएगा, फिर ये तीसरी बनवाएगा, फिर ये चौथी बनवाएगा, और आखिरकार क्या होगा कि ये शैतान के हवाले कर देगा। अब तसव्वुफ, अल्लाह ताला ने आपको इतना मलका अता फरमाया, हर वक्त जो है खुदा ताला की बारगाह में इबादत में मसरूफ रहते, अपने कमरे में बंद रहते, और कमरे के अंदर साथ यहूदी हमसाया कौन है, यहूदी, और उसका तरीका कर क्या था, वो यूं करता था, गोश्त लाता था, ओजली लाता था, कुछ कोई चीज भी लाता, उसको यूं दरवाजे के करीब लाके फेंक देता गोश्त को। फेंकने के बाद उसने क्या किया कि वो जहां वो फेंकता था उससे जमीन को कुदाल के साथ उसने यूं नाली सी बना दी, और वो नाली जो है वो सीधी जाकर हजरत मालिक इब्न दिनार रहमतुल्लाह ताला के दरवाजे के करीब जो है यूं जाके पानी ढलान बन जाए और पानी आगे चला जाए, फिर उस सड़े हुए गोश्त के ऊपर पानी फेंकता, तो जब वो पानी फेंकता तो वो पानी सड़े हुए गोश्त में से निकल के वो ढलान से नीचे उनके दरवाजे के ऊपर जाता और अंदर चला जाता, और आपको इतनी बदबू आती, आपने सारी रात इबादत करना होती थी और आपको बड़ी बदबू आती, लेकिन वो मुसलसल इसी तरह करता रहता, और आप क्या करते, यूं नाक के ऊपर हाथ रखे या रुमाल रखे, आपको जब बाहर जाते थे किताबत का कुछ काम, किताबों का कोई काम करते थे तो घर आ जाते, आके अंदर बैठते तो वो जितनी गंदगी होती उसे साफ कर देते, दरवाजा बंद करके इबादत में मशगूल हो जाते। आपको तकलीफ तो होती लेकिन नहीं, एक दिन दो दिन तीन दिन, अरसा गुजर गया, अरसा गुजर गया, एक दिन खुद ही उसको ख्याल आ गया, यहूदी आया, आके कहने लगा आपको तकलीफ तो बहुत होती होगी, मैं ये जो अमल करता रहा हूं, क्योंकि यहूदी की बीवी जो है वो रोकती थी कि तुम क्यों तंग करते हो बिला वजह उनको, वो तुम्हें कुछ नहीं कहते, तुम क्यों तंग करते हो। एक दिन खुद उस पर असर हुआ, पहुंचा, कहने लगा मैं आपको अजियत देता था, आप सबर करते थे, कुछ कहते क्यों नहीं थे। कहने लगे वजह ये है, हमारे इस्लाम के अंदर ये बताया गया है कि जो लोग गुस्से पर काबू पा लेते हैं, अल्लाह ताला सिर्फ उनके गुनाह माफ नहीं किए जाते बल्कि उन्हें बहुत ज्यादा सवाब अता किया जाता, तो मैंने तेरे अमल के ऊपर सबर किया, बहुत मुतासिर हुआ। उसने इस अमल को देखकर कलिमा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला, सारी जिंदगी आपने अल्लाह ताला की इबादत में गुजार दी। एक मरतबा एक औरत ने आरजू की, बहुत अमीर थी, तो मैं आपसे शादी करना चाहती हूं। आपने फरमाया हमने सब कुछ छोड़ छाड़ दिया। मुझे इस जुमले से लगता है कि जब आपकी बेटी का इंतकाल हो गया है तो उसके बाद जो है वो आपने बीवी को भी शायद छोड़ दिया था, और ये जो जुमला इस जुमले से मुझे लगता, वरना वो औरत ये आरजू ना करती कि मुझे आपसे शादी करना है, और वो दौलतमंद भी बहुत थी। आपने फरमाया मैं इसे तलाक दे चुका हूं, और जिसे तलाक दे दी जाए उसे दोबारा घर में क्या रखना। तो एक जगह मैं पढ़ता हूं कि आपकी बेटी ने आपसे कहा, तो खैर रिवायात जो है वो बहुत सी मिलती हैं, हजरत मालिक इब्न दिनार रहमतुल्लाह ताला इबादत कर रहे हैं, बात को समाप्त कीजिए तो मुकम्मल करते हैं, इबादत कर रहे हैं आप, तो बुजुर्गाने दीन नमाज पढ़ते थे अंधेरे के अंदर छुप के दूर जाके, लोगों को दिखे ना, रियाकारी ना आ जाए, लोगों को नजर ना। एक मरतबा किसी ने मालिक इब्न दिनार से कह दिया, औरत ने बुलाया और रियाकार, बड़े खुश हुए, कहने लगे ओ आज किसी ने बड़े सालों बाद मुझे मेरे असली नाम से पुकारा। फरमाने लगे मुझे अब कुछ नहीं लगता, कोई मेरी तारीफ करे या कोई मेरी तोहीन करे, मुझे कुछ असर नहीं पड़ता। यह कैफियत हर आदमी में, खासतौर पर मौलवियों के अंदर यह कैफियत तारी होनी चाहिए, कोई तारीफ करे तो भी असर ना पड़े और कोई तोहीन करे तो भी असर ना पड़े। क्यों? फरमाने लगे मैं हकीकत को जान चुका हूं, ये लोग मुबालगा आराई से काम लेते, तारीफ करेंगे तोहीन करेंगे तो जब मैं इनकी हकीकत को जान चुका हूं फिर मुझे इनकी तारीफ और तोहीन इससे मुझे कोई असर नहीं पड़ता। हजरत मालिक इब्न दिनार रहमतुल्लाह ताला इबादत कर रहे,
और जब आदमी अल्लाह ताला की रजा की खातर इबादत करता है तो अल्लाह ताला उसके सदके से दूसरों पर भी करम फरमाता। कई लोग आपकी वजह से मुसलमान हुए, मजूसी, ये जो लोग आपको पूछते हैं, आतिशपरस्त जो है, ये आपको पूछते, बुझने नहीं देते, इनकी इबादत ही ये होती है, आग जलती रहती है, उसकी पूजा करते रहते। तो एक दफा एक मजूसी ने ये कह दिया, मालिक इब्ने दीनार, तू सच्चा कि मैं सच्चा? आपने फरमाया, देख मैं सच्चा हूं, तू पूजा करता है आपकी, आग तेरी, तूने इसको इलाह बना लिया, मैं इसकी पूजा नहीं करता, मैं उसकी पूजा करता हूं जिसने सारी कायनात को बनाया। अगर तू सच्चा है तो तू भी हाथ डाल आग के अंदर, क्योंकि तू तो पूछता है। मैं ये कहता हूं कि ये अल्लाह की मखलूक है, मैं भी हाथ डालता हूं, जिसका जल गया वो झूठा। क्या लगा, अच्छा फिर आप डालिए पहले। वो भी जहीन थे लोग उस दौर के। हजरत इमाम मालिक जो ही मालिक ने दिनार हाथ डालने लगे, उसने क्या किया, मजूसी ने भी साथ ही हाथ डाल दिया, यूं मिला के आग में डाल दिया, किसी का भी हाथ नहीं जला, दोनों का हाथ जो है वो बच गया। हाथ बचा तो रात को अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं कि अल्लाह पाक, मैंने तो तेरी शान को बयान करने के लिए, तेरी तौहीद बयान करने के लिए ये अमल किया था, तूने उसका हाथ क्यों नहीं जलाया? तो अल्लाह ताला गैब से आवाज आई, ऐ मालिक इब्ने दीनार, उसका हाथ जल जाता अगर वो अकेला डालता, उसका हाथ क्यों नहीं जला? वो बड़ा जहीन था, उसने अपना हाथ तेरे हाथ के साथ जोड़ के डाला, तो हमने तेरे हाथ की वजह से उसके हाथ को नहीं जला। अल्लाह अकबर जल्ला शान। तो अल्लाह ताला करम फरमाता है, जब आदमी उससे लो लगा लेता है तो फिर हर शय जो है उसी के ताबे हो जाती। तो बात को खत्म करते समेटते हैं, हज़रत मालिक इब्ने दीनार रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ रहे हैं, तो लोग छुप के नमाज पढ़ते, अंधेरा करके नमाज पढ़ते, तो आप अंधेरा करके नमाज पढ़ रहे हैं। चोर आ गया चोरी करने के लिए, चोरी करने के लिए जब आया, आपने महसूस किया कि घर में कोई फिर रहा है, आप अंधेरे में नमाज पढ़ रहे थे एक साइड में, जो ही वो करीब आया आपने उसको बाजू से पकड़ लिया, आप उस वक्त रुकू में जा रहे थे, आपने उसको पुल किया डाउन, नीचे झुका दिया, अत्तहियात पढ़ने के बाद सलाम फेरा, आपने उसे देखा डर गया, क्या लगा छोड़िए अब क्या बातचीत करनी, मैं आपको कुछ नहीं कहता, आप मुझे कुछ ना कहे, मुझे जाने दीजिए। आप फरमाने लगे, एक कंडीशन है, तू चला जा मैं तुझे जाने दूंगा, लेकिन एक कंडीशन है, वो ये है कि तू मेरे साथ दो रकत नफल पढ़ेगा। क्या लगा, ठीक, दो रकत नफल पढ़ता हूं मैं आपके साथ। मालिक इब्ने दीनार ने जब यह कहा तो दो रकत नफल पढ़ने के लिए जो है वो तैयार हुआ, वजू किया, आपके साथ खड़े हो गए, दो रकत नफल पढ़े, दो पढ़े तो कहने लगा कि मैं कुछ और पढ़ सकता हूं, उन्होंने ठीक पढ़ लो। वो नवाफिल पढ़ता रहा यहां तक कि फजर कई नमाज का टाइम हो गया, आपने फरमाया जाओ आजाद हो चले जाओ। तो मालिक इब्ने दीनार से कहने लगा, मैं आपके साथ फजर की नमाज पढ़ सकता हूं? आपने फरमाया ठीक है, फजर की नमाज पढ़ ले। मस्जिद में गए, नमाज फजर की पढ़ी, वो भी पीछे पीछे इमाम मालिक अपने मालिक इब्ने दीनार रहमतुल्लाह अपने घर आ रहे हैं पीछे पीछे, जो ही वो घर दाखिल हुए ये भी दाखिल हो गए। आपने फरमाया जाओ, मैं तुम्हें कह रहा हूं तुम आजाद हो, फ्री हो, जाओ। कहने लगा, देखो मसला आपको भी आता होगा, मुसलमान के मुसलमान पे जो हकूक हैं, एक ये है कि मुसलमान जब मेहमान आता है तो 3 दिन तक उसके घर में वो मेहमान रह सकता है, और ये आप लोग भी मसला याद रख लीजिए, आपके घर में जो आए 3 दिन तक जो है आप उसकी खिदमत करेंगे, 3 दिन तक मेहमान होता है, 4th दिन नहीं, अब आपकी मर्जी आप करें या ना करें, लेकिन 3 दिन तक उसकी खिदमत करना है। देखो उस दौर के चोर कितने पढ़े लिखे हैं कि वो भी ये हदीस जानता है कि मेहमान 3 दिन तक होता है। सत्य इमाम मालिक मुस्कुरा पड़े, कहने लगे ठीक है रहो। 3 दिन वो चोर जो चोरी करने आया था इमाम मालिक इब्ने दीनार रहमतुल्लाह के साथ रहे, दिन को देखते कि वो रोजा रख रहे हैं, रात को देखते कि इबादत कर रहे हैं, 3 दिन के बाद उसने इजाजत चाही। आपने फरमाया अच्छा। जब वो चोर वापस पहुंचा तो उसके साथ ही पूछने लगे, कहां गए थे, हम तो तुम्हें तलाश करते रहे, इतना देर कहां गुजारी? कहने लगे बस गया था एक जगह डाका डाला, कहा बहुत माल हाथ लगा होगा, कहां बड़ा बड़ा माल लगा, मैंने लूटा और मुझे किसी ने लूट लिया, मैंने लूटा, मैं लूटने गया था मैं तो किसी ने मुझे लूट लिया, कहा इतना बड़ा खजाना लिया और किसने लूटा बताओ, हम उसको कत्ल कर देंगे। कहा जो खजाना मुझे मिला है वो तुम न तो वापस ले सकते हो, न तुम उसे छू सकते हो, न तुम उसे देख सकते हो, वो ट्रायल जस्ट एक्सपीरियंस, वो तो महसूस किया जा सकता है, दिल से लिया जाता है, दिल में रखा जाता है। असल में मैं मालिक इब्ने दीनार रहमतुल्लाह के पास रहा हूं 3 दिन, उन्होंने मुझे ईमान की चाशनी दी, मुझे नमाज पढ़ने का तरीका बतलाया, मुझे खुदा का जिक्र दिया, ईमान की हलावत दी, मुझे रोजा सिखाया,
ये ईमान है जो मैं उनसे लेकर आया। सब लोगों ने फिर उसकी वजह से भी तौबा की। तो ये है मालिक इब्ने दिनार, बसरा के अंदर इनकी कब्र मुबारक है। इनके कुछ जुमले हैं, एक मुझे बड़ा अच्छा लगा इनका जुमला, और वो आप भी सुन लीजिए, बहुत खूबसूरत बात की, और इसी बात पर आज का रेडियो का प्रोग्राम खत्म करते हैं। आपने जो बात कही वो ये है, कहने लगे कि मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत है, उम्मत को दो ऐसी नेमतें अदा की गई हैं जो किसी और को अदा नहीं की। और ये सब लोग आप सुन लीजिए, ये वलियों का तज़करा करने की वजह ही सिर्फ ये होती है कि इनकी बात, वो जो स्टोरी है, वो जो कहानी है, वो एकदम से बॉडी पे असर करती है। इसलिए अमेरिका में देखा होगा आपने, आपके मुल्कों में भी होगा कि बच्चों को स्टोरी सुनाई जाती है, बच्चे स्टोरी में बड़ी दिलचस्पी लेते हैं। क्या वजह है, आप ये स्टोरीज क्यों नहीं सुनाते? मुझे उम्मीद है कि आप लोग जो सुन रहे हो, आप इसे YouTube पे भी शेयर करोगे, वैसे भी खुद भी याद करोगे, और अपने बच्चों को ये स्टोरी सुनाओगे, इससे बच्चे की लाइफ एकदम से चेंज हो जाए। अब सुन लीजिए मालिक इब्ने दिनार रहमतुल्लाह क्या कहते हैं। कहते हैं कि दो चीजें ऐसी दी हैं हुजूर की उम्मत को जो किसी को पहले नहीं दी। वो क्या थी? एक ये है कि अल्लाह ताला ने ये कुरान मजीद में ये कहा है कि तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद रखूंगा, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूंगा। और दूसरी, उदऊनी अस्तजीब लकुम, मुझसे मांगो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा। ये दो चीजें ऐसी हैं जो किसी और को नहीं। आइए अल्लाह ताला दुआ करते हैं अल्लाह से, अल्लाह ताला मालिक इब्ने दिनार रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर मिलियन बिलियन ट्रिलियन रहमतें जो है वो नाजिल फरमाए। इजाजत दीजिए, वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।